नमस्कार मित्रों, मैं मुकेश कुमार ABS राइजिंग इंस्टीट्यूट बाड़मेर से। मित्रों, आज हम रिव्यू करेंगे डेल के इस कीबोर्ड का जिसका मॉडल नंबर है L30U। ये इसका मॉडल नंबर है और बहुत ही शानदार कीबोर्ड्स हैं। इस टाइप के काफ़ी कीबोर्ड्स हैं मेरे पास में। मित्रों, अब तक जितने मैंने कीबोर्ड यूज़ में लिए हैं उनमें से सबसे शानदार जो कीबोर्ड मुझे लगा वो ये लगा। अब इसका मैं कारण भी आपको बता देता हूँ कि आपको मैं इसको थोड़ा सा फोकस करके और नज़दीक से बताता हूँ। देखिए मित्रों, ये कीबोर्ड है डेल का टाइपिंग के लिए बहुत ही शानदार कीबोर्ड है ये। मैंने अब तक जितने भी कीबोर्ड्स काम में लिए हैं उनमें से मुझे सबसे शानदार जो कीबोर्ड लगा है वो A1 क्वालिटी का ये कीबोर्ड लगा है। इसका मैं मॉडल नंबर आपको दिखा देता हूँ। वायर्ड कीबोर्ड है ये, USB वायर्ड है और इसका देखिए मॉडल नंबर है L30U। अब इसमें शानदार वाली कौन सी बात है तो वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, नॉर्मली जो कीबोर्ड्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है कि जैसे ये एंटर का बटन है, शिफ्ट का बटन है, तो ये जो लॉन्ग बटन्स होते हैं तो इनमें क्या होता है कि एक तरफ से जब अपन बटन दबाते हैं तो पूरा बटन प्रेस नहीं होता है। जैसे एक तरफ से अगर अपन दबाते हैं तो वो बटन अटक जाता है, उसको सेंटर से ही दबाना पड़ता है। इसी प्रकार शिफ्ट को भी, इसी प्रकार स्पेस को भी। लेकिन इस कीबोर्ड के अंदर फ़ायदा ये है कि हम जैसे ही इसको साइड से भी दबाते हैं तब भी ये पूरा का पूरा एक साथ प्रेस होगा और हमें कहीं भी अटकाव नहीं होता है। स्पेस में भी ऐसा ही है, इतना लॉन्ग बटन है उसके बावजूद भी ये पूरा का पूरा एक साथ प्रेस हो रहा है। ये आप देखेंगे पूरा का पूरा एक साथ प्रेस होता है। शिफ्ट बटन देखिए, इसी प्रकार ये जो एंटर बटन है लास्ट वाला, कॉर्नर से दबाने के बाद भी, क्योंकि क्या होता है कि टाइपिंग करते समय हम जब भी टाइप करते हैं तो हमारी उंगली पूरे इस लॉन्ग बटन में से कहीं पर भी प्रेस हो जाती है। यहाँ पर भी हो सकती है, यहाँ पर भी हो सकती है। और अगर कोई ऐसा हल्का सा कीबोर्ड है जिसमें हमारी जो उंगली है टाइप करते करते बहुत स्पीडली हम टाइप कर रहे हैं और अचानक से हमारी उंगली यहाँ पर अगर प्रेस होती है तो वो अटक जाता है बटन। तो ये प्रॉब्लम जो प्रोफेशनल टाइपराइटर्स होते हैं उनको अच्छे से इस प्रॉब्लम के बारे में पता होता है। तो मित्रों, ये इसमें मेन चीज़ है। इसके अलावा बहुत ही प्रोफेशनल कीबोर्ड है ये। इसमें बहुत ज़्यादा मल्टीमीडिया तो नहीं कह सकते, लेकिन प्रोफेशनली जो टाइपिंग करते हैं उनके बहुत काम की चीज़ है। ऊपर एस्केप बटन है, फंक्शन बार्स हैं और जो काम की चीज़ें हैं वो सारी इसके अंदर दे के रखी हुई है। बाकी मल्टीमीडिया के ऑप्शंस इसके अंदर तो नहीं है, लेकिन एज अ टाइपराइटर अगर आप विचार करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है। मित्रों, हमने इस कीबोर्ड के बारे में जाना अभी और आपको इसकी फैसिलिटी के बारे में भी बताया, किस कारण मैं इसको बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। इस कीबोर्ड को अपने टाइपिंग के काम में मैं बहुत लंबे टाइम से कम 3 से 4 साल से मैं इसको यूज़ में ले रहा हूँ और अभी तक इसके कुछ भी बिगड़ा नहीं है। बहुत सारे के सारे बटन बहुत प्रॉपरली और बहुत अच्छे से ये वर्क कर रहे हैं। कोई भी बटन लूज भी नहीं हुआ है। बहुत ही प्रॉपरली ये अभी तक भी काम दे रहा है और इसकी कंडीशन देखते हुए ये भी लग रहा है कि बहुत लंबे टाइम तक आगे भी ये वर्क करता रहेगा। मित्रों, अगर कोई बहुत ही प्रोफेशनली आप सोचेंगे, अगर आप प्रोफेशनली काम कर रहे हैं तो ही आप इस टाइप का कीबोर्ड काम में लें। आपको अगर साउंड के लिए या फिर वॉल्यूम बटन के लिए या फिर मल्टीमीडिया टाइप का अगर आपको कीबोर्ड चाहिए तो मैं आपको और कोई कीबोर्ड सजेस्ट करूंगा जल्दी ही, तो आप उस टाइप का कीबोर्ड ज़रूर लें। लेकिन फिलहाल ये जो मॉडल है ये केवल प्रोफेशनल जो टाइपराइटर्स हैं उनके बहुत काम की चीज़ है। मिलते हैं मित्रों नेक्स्ट वीडियो में और फिर किसी नए और बेटर प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।